प्रश्न 1, भारत में राष्ट्रीय जल मिशन का मुख्य उद्देश्य क्या है? ए, स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देना, बी, जल संरक्षण और प्रबंधन, सी, जनसंख्या नियंत्रण, डी, सिंचाई कर लगाना। उत्तर जल संरक्षण और प्रबंधन। प्रश्न 2, वन नेशन वन भारत डिजिटल मिशन का संबंध इनमें से किससे है? एक, समान राशन प्रणाली, बी, नागरिकों के स्वास्थ्य रिकॉर्ड का डिजिटलीकरण, सी, वाहन पंजीकरण, किसान बीमा योजना, नागरिकों के स्वास्थ्य रिकॉर्ड का डिजिटलीकरण। प्रश्न, भारत में गोवर्धन समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? ए, वायुयान तकनीक, बी, रेलवे सुरक्षा, सी, विज्ञान और नवाचार, डी, तेल एवं गैस अन्वेषण। उत्तर ज्ञान और नवाचार। प्रश्न, कार्बन क्रेडिट किससे संबंधित शब्द है? ए, अंतरिक्ष विज्ञान, बी, अंतरराष्ट्रीय व्यापार, सी, पर्यावरण एवं उत्सर्जन नियंत्रण, डी, बैंकिंग व मुद्रा। पर्यावरण संरक्षण एवं उत्सर्जन नियंत्रण। प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नगरपालिका से संबंधित प्रावधान मिलता है? अनुच्छेद 240 से 243 ZGB, अनुच्छेद 350A, अनुच्छेद 340, अनुच्छेद। उत्तर ए, अनुच्छेद 203P से 243Z। प्रश्न, भारत है इन डिजिटल रियलिटी इंफ्रास्ट्रक्चर का अर्थ क्या है? वर्चुअल मुद्रा का निर्माण, बी, डिजिटल ट्विन 3D मॉडलिंग व डेटा आधारित सिमुलेशन हेतु प्लेटफॉर्म, सी, सोशल मीडिया विज्ञापन, डी, सरकारी ईमेल से। उत्तर डिजिटल ट्विन 3D मॉडलिंग व डेटा आधारित सिमुलेशन हेतु प्लेटफॉर्म। प्रश्न 7, ब्लू अमोनिया शब्द हाल में चर्चा में रहा, यह किससे संबंधित है? ए, समुद्री जीव विज्ञान, बिशी, कम कार्बन ऊर्जा तकनीक, डी, रेल इंजन डिजाइन। बी, कम कार्बन ऊर्जा क्षेत्र। प्रश्न 8, नीति आयोग का अडल्ट टिंकरिंग लैब्स कार्यक्रम किस आयु समूह के लिए है? बी, विश्वविद्यालय छात्र, सी, स्कूली छात्र 6-12, डी, सरकारी कर्मचारी। उत्तर सीवी छात्र। प्रश्न 9, नैनो यूरिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? ए, मोबाइल नेटवर्क बढ़ाना, बी, मिट्टी को पानी देना, सी, कृषि में उर्वरक इस्तेमाल कम करना एवं उत्पादकता बढ़ाना, डी, पशु टीकाकरण। कृषि में उर्वरक इस्तेमाल करना एवं उत्पादकता बढ़ाना। प्रश्न 10, भारतीय अंतरिक्ष संघ ISPA का गठन क्यों किया गया? ए, रक्षा सौदों के लिए, बी, निजी अंतरिक्ष उद्योग को प्रोत्साहन देने हेतु, सी, सीमा सुरक्षा, डी, खेल विकास। उत्तर निजी अंतरिक्ष उद्योग को प्रोत्साहन देने हेतु।